क्या श्रृंगार लगाओ फिर रही हो? जी हेयर बैंड था यो। इसे लगा कर मार्केट जाएगी क्या मेरे साथ? हाँ, और क्या है? क्या है तुम्हें, क्या दिक्कत है? अरे पूरी दुनिया तुझे देख कर हंसेगी। क्या सिर पे एंटीना सा रखो फिर रही हो? चुप रहो, तुम फैशन सेंस नहीं हो। फैशन के नाम पर गोबर रख ले सिर पर। ऐसे बड़े फैशन होते होंगे। कपड़े धोने वाले साबुन सन हाथ फैशन का ज्ञान मत झाड़ो। अरे इसे तार दे बता रहा हूँ। डोंट टच मी, मेरी फ्रीडम ऑफ क्लॉथिंग है। मेरा जो मन करेगा वो पहनूंगी। ना समझ में आ रही तेरी? क्या है? हट जाओ ना, बता रही हूँ। जा तो मर, अमरूद का पेड़ लगा ले खोपड़ी पर। लगा लूंगी।